99% लोगों को अभी तक ये वेबसाइट नहीं पता, लेकिन आज के बाद तुम्हारी वीडियो की एडिटिंग नेक्स्ट लेवल हो जाएगी। अगर आप गूगल पर जाकर myinstance.com सर्च करते हो और पहली वेबसाइट खोलते हो तो वहाँ आपको हजारों वायरल और ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। फनी मीम साउंड्स, इफेक्ट और हर तरह के साउंड एक ही जगह पर, और आप किसी भी साउंड को पहले सुन सकते हो और फिर एक क्लिक में डाउनलोड भी कर सकते हो। और हाँ, ये सारे साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री हैं, मतलब शॉर्ट्स, रील्स और यूट्यूब वीडियोस में बिना टेंशन यूज कर सकते हो। ऐसी हिडन वेबसाइट्स रोज नहीं मिलती, इसलिए अभी वीडियो सेव कर लो, वरना बाद में ढूंढते रह जाओगे। और हाँ, फॉलो करना मत भूलना, तभी तो मैंने कहा।